हेलो दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों एक नया फ़िल्टर आया है। यहाँ पर देख सकते हो, इसको गोली मारनी है, एक भी मिस नहीं होने, मतलब मिस हो जाएंगी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसको मार ही नहीं सकते। अगर दोस्तों मार सकते हैं तो आपको बता दूंगा। इस फ़िल्टर का नेम है मिस्टर फायर। दोस्तों इसको कैसे क्या मारते हैं, मैं तो दोस्तों इसको पूरा ट्राई कर रहा हूँ मारने का, लेकिन नहीं मार पा रहा हूँ। अगर आप कर सकते हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बता दूंगा, लिंक डाल दूंगा, वहाँ से अगर आप कर सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। दोस्तों देख सकते हैं कितने मैंने मिस कर दिए हैं, 147, लेकिन अभी तक इसको मैं मार नहीं पाया हूँ दोस्तों। लेकिन दोस्तों इसको ये देखिए दोस्तों, 180 में मैंने कंप्लीट कर दिया है। अगर आप भी कर सकते हो तो दोस्तों करके दिखाइए, आपको चैलेंज करता हूँ।